Sister Shivani, member Brahmakumari World Spiritual University. Sister Khyati from Brahmakumari. Shri IS Jha, Chairman Mind Director Power Grid. Shri Ravi P. Singh, Director Person. Shri K. Shrikant, Director Finance. And all senior officers and colleagues at Corporate Center and all the region connected through video conferencing. On behalf of all, we extend a very warm welcome to Sister Shivani. As you all know, she is an inspirational speaker and she speaks on motivation. And the best thing, she is an electronic graduate from Pune University, that too a gold medalist. She has won many awards like Women of the Decade Award, and she has enormous and powerful presence on television, which you must have seen through Awakening with the Brahmakumari and Happiness Unlimited. Now I request our Chairman Mind Director Sir to welcome Sister Shivani with a bouquet and shawl. I also request Chairman Sir to welcome Sister Khyati. I request Sir to welcome Sister Khyati from Brahmakumari. It's a really finest privilege to have Sister Shivani with us. I'll request our Chairman Sir to welcome her. Friends, as BK Singh has told, it is really a great moment for Power Grid. We are really honored and privileged that Sister Shivani accepted our invitation to come here. Because personally, I am a great fan of her. Abhi bhi, jab kabhi tension hota, raat mein neend nahi aati, to main wahi YouTube mein लेक्चर सुनना शुरू करता हूँ एंड आई डोंट नो वेयर आई हैव कोटेड नंबर ऑफ टाइम व्हेन आई वाज गिविंग द लेक्चर फ्रॉम हिज स्पीच नंबर ऑफ टाइम्स वो जो भोजन का पहले आपको बताया था कि पहले भगवान को दो ये सब इन्हीं का कोट था मेरा नहीं था सिमिलरली स्टेज मैनेजमेंट पर फिर राजयोग पर नंबर ऑफ द वे सी एक्सपीरियंस द वे एक तो पहला चेहरा देखते ही बड़ा शांति आ जाती है दैट इज द ग्रेट थिंग उसके बाद बोलने का सिंप्लिसिटी का मैं नेवर इमेजिन कि राजयोग इतना सिंपल चीज है जब सी हैज एक्सप्लेन द थिंग्स स्टडे दैट बिकॉज उत्सुकता तो थी स्टडे यूट्यूब पे मैं प्रोफाइल मैं प्रोफाइल नहीं देखा था कभी स्टडे आई गोन थ्रू द प्रोफाइल आई सरप्राइज सीज एन इंजीनियर और इंजीनियरों के इतना अच्छा मोटिवेटर इतना अच्छा स्पीकर कैसे हो सकता है काम करने वाला बट सी इज देयर सी इज द ऑनर ऑफ द सॉफ्टवेयर कंपनी द सॉफ्टवेयर ऑल्सो पता नहीं मैडम तैयारी कैसे करती है स्पीच की आई एम रियली सरप्राइज आई वॉज इज गोइंग थ्रू द इंटरव्यू ऑल्सो तो इन्होंने एक इंटरव्यू किया था कि मैं पार्टी हुई खूब जाती थी वो सब समय छोड़ दिया दीज आर द थिंग्स इट वॉज ग्रेट नाम सिंस यस्टरडे आई एम मोर इंटरेस्टेड इन आर द थिंग्स तो अभी बात हुई है दे आर सी हैज टोल्ड कि एक बार के स्पीच से कुछ नहीं होगा इफ यू वांट रियली वांट द पीसफुल लाइफ यू हैव टू कनेक्ट योरसेल्फ दैट्स द our director personal and Sarwal who has done a great job managed to bring up first time at least so what we do we will do the continuous series sometimes here sometimes we'll go to their center something should continue wo aap log feel karenge ek baar ye speech khatam ho jata hai that's why today I am not taking much time
मैं छोड़ता हूँ बिकॉज दैट वी ऑल आर हेयर टू हियर हर टू हियर द स्पीच. थैंक यू वेरी मच एंड अगेन वी आर वेलकम मैडम ख्याति और सिस्टर ख्याति ऑल्सो सिस्टर इट इज नाउ इट इज योर कोर्ट मैम. Shanti and good morning. Good morning. Good morning. Good morning क्यों कहते हैं हम एक दूसरे से? हम एक दूसरे को good morning क्यों कहते हैं? आप सब खड़े रहेंगे कुर्सी. कोई बात नहीं, आप और मैं खड़े रहेंगे. When we wish each other good morning, it's not just a word that we exchange. It needs to come with that purity of intention and with a very beautiful thought. It's a vibration jo hum ek dusre ko dete hain, saying that hamara sabka aaj ka din bahut sundar bite. Lekin kai baar hum soch kuch aur rahe hote hain और सिर्फ मुख से कहते हैं गुड मॉर्निंग. सोच ये भी सकते हैं कि अभी थोड़ी देर में मैं आपको कैबिन में बुला के डांटने वाली हूँ, लेकिन गुड मॉर्निंग. जब हमारी जीवन ऐसी बीतती है जहाँ हम सोच कुछ और रहे होते हैं, बोल कुछ और रहे होते हैं, कर कुछ और रहे होते हैं, तो फिर हम कहते हैं जीवन हार्मनी में नहीं है. So every time you meet someone and say good morning, let's do it with that energy, that vibration, so that that vibration just not radiates to us, but it radiates to the whole place. Good morning. At the Brahma Kumaris, when we meet each other, we say Om Shanti, which again has a meaning. Om Shanti means I am a peaceful soul. तो हर बार जब हम एक दूसरे से मिलते हैं, और ओम शांति कहते हैं, इट्स अगेन अ रिमाइंडर कि जो कुछ चीज़ों को हमने सोचा कि वो हमारी आदत बन चुकी हैं आजकल, वो हमारी आदत नहीं. हमारी आदत है पीसफुल सोल. तो दो मिनट साइलेंस में बैठते हैं और अपने आप की चेकिंग करते हैं कि कई ऐसी आदतें हैं जो हमारे लिए आज कंफर्टेबल नहीं. कई हमारी हैबिट्स हैं जो हमारे लिए आज कंफर्टेबल नहीं, लेकिन चलते चलते उन हैबिट्स को हमने नॉर्मल या नेचुरल कह दिया है. एंड उन हैबिट्स को नॉर्मल कहने की वजह से हमारी जीवन की क्वालिटी वो नहीं जैसी हम चाहते हैं कि वो हो. सो वी टेक आउट दिस लिटिल टाइम टू बी टुगेदर, जिसमें हम अपनी ही चेकिंग भी करें, फिर अपनी कोई एक बीमारी को ढूंढ भी लें और आज ही उसको ख़त्म भी कर दें. जिस चीज़ को दुनिया ने समझा है बहुत डिफ़िकल्ट है, विच इज़ चेंजिंग आर सेल्फ, इज़ एक्चुअली द ईजीएस्ट थिंग टू डू. It's the easiest thing to do. Anyone who can do all these wonders, for them changing themselves is the easiest thing to do. It's just that we have not looked at it in that direction.
तो एक मिनट साइलेंस में बैठते हैं और अपनी चेकिंग करते हैं। सारा दिन में आई वुड प्रेफर नोबडी लुकिंग एट द स्क्रीन एंड इफ वी डोंट नीड द स्क्रीन हियर आई वुड प्रेफर इफ इट इज शट ऑफ। If it is needed for that video conferencing, it should be on. If it is not needed for this hall, it can be shut off. We can just record but not project. Is that possible? Only if it's possible. If it's not, it's okay. No, so they will be seeing there, no? They will see what this video camera will capture. They don't need the screen. Do they need the screen? Because for a simple reason, we are all very distracted right now. Some will see on that screen, some will see on this screen, some will see on this screen. If we had to see on the screen, we could have done it at home. Agar ho sake, nahi ho sake, to koi baat nahi. अगर परिस्थितियाँ नहीं चेंज हो सकती, हम चेंज हो सकते हैं एंड विच मीन्स वी विल नॉट लुक एट द स्क्रीन फॉर अ सिंपल रीजन व्हेन वी आर हियर टुगेदर लाइक दिस इट्स ऑल अबाउट ऑल द एनर्जीज कमिंग टुगेदर एंड व्हेन एवरीवन्स एनर्जी कम्स टुगेदर इट क्रिएट्स अ वाइब्रेशन बट इफ आवर माइंड्स आर स्कैटर्ड देन वी आर नॉट एबल टू क्रिएट दैट कलेक्टिव वाइब्रेशन So let's not look anywhere, just connect here so that our mind is what we are doing. Thank you so much. Hamare liye to paristhiti bhi change ho gayi. Ab ek minute silence mein baithte hain. Aur apne jeevan ko dekhe. Look at the journey of your life. Life is a series of scenes, one scene after the other. Sara din ko hi dekhe, ek ke baad ek scene aata jata hai. Kai baar wo scene, jaisa humne chaha tha, waisa nahi hota. कई बार लोग वैसा व्यवहार नहीं करते जैसा हम उनसे एक्सपेक्ट करते हैं सिचुएशंस एंड पीपल मे नॉट बी द वे आई वांट देम टू बी बट दिस सीन इज ऑल अबाउट मी The way I think, the way I speak, and the way I behave. That is what creates my scene. पिछले कुछ दिनों में कोई भी एक ऐसा सीन सामने लेकर आए जहाँ हमें थोड़ा सा गुस्सा आ गया था उस सीन को सामने लेकर आए और उस सीन को पूरा देखें अभी सिचुएशन क्या थी किसकी क्या गलती थी सामने वाले ने कैसे व्यवहार किया और अपने आप को देखें उस सीन में मैंने कैसे बोला और व्यवहार किया एंड नाउ जस्ट रिवाइंड दिस सीन कीपिंग एवरीथिंग As it was, nothing else changed. But if I get a chance,
to play the same scene again? Do I have the option of doing it another way? And let me see myself playing that scene another way. Everything else is the same, only I am using another way. What is the change? Kuch bhi nahi badala, only I am choosing another way. Om Shanti. How many could see the scene? Kis kis ne us scene ko dekha jab unko last gussa aaya tha? Anybody? Only four, only five, six. Baki sabko aaya nahi kafi dino se? Ya scene ko dekha nahi? Ya kahin kuch aur soch rahe the? Kis kis ne scene ko dekha? Acha kis kis ne pichle hafte mein ek bar gussa kiya? किसी ने आज सुबह से किया? फ्रेश? नोबडी? रियली? ऑनेस्टली? अच्छा, उस सीन को सामने लेकर आए. उस दिन जब हमने गुस्सा किया, हमारे पास कोई ना कोई जस्टिफिकेशन हो गई उसके लिए. बात ही ऐसी थी, गलती ही इतनी बड़ी थी, जितना भी समझाओ वो समझते ही नहीं है. तो हमने अपने गुस्से को जस्टिफाई किया और उस दिन कर दिया, और करने के बाद भी अपने आप को जस्टिफाई किया कि जो हमने किया वो बिल्कुल सही है. सही है, सही है, सही है. गलती इतनी बड़ी थी तो मेरा गुस्सा करना बिल्कुल सही है. Yes? Avoidable. क्यों? कूल डाउन करके भी सॉल्व किया जा सकता था. राइट है बात? राइट है बात? लेकिन बात ही इतनी बड़ी थी. समझाना उस टाइम उनको ज़रूरी था. अगर हम उनको ना डांटते तो वो तो ये गलती दोबारा करते, और वैसे भी वो कई बार करते आए हैं, और समझाने के बाद भी उनको समझ में नहीं आता है. तो डांटना उनको ज़रूरी था, क्योंकि डांटने के बाद वो दिस इज़ हाउ माई माइंड टॉक्स. इट विल कीप सेइंग ऑल दीज थिंग्स इनसाइड कि डांटने के बाद वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट काम ठीक चलेगा, या बच्चा पढ़ाई पढ़ेगा, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा. होने लगा, काम होने लगे, नहीं होने भी लगे. कुछ चीज़ें किसी को प्यार से बोलो कई बार वो नहीं करते, लेकिन थोड़ा सा ज़ोर से बोल दो तो वो जल्दी से कर देते हैं. ये हो जाता है क्योंकि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हैबिट भी बन गई है. तो काम होने लगे, चीज़ें बनने लगी, हमने इतनी तरक्की कर ली, और आज क्या कुछ नहीं कर लिया, लेकिन साथ साथ कुछ और काम होने लगे. पिछले हफ्ते वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे था. इंडियन साइकाइट्रिक एसोसिएशन के प्रेसिडेंट ने स्टेज से कहा कि वर्तमान समय इंडिया में वी हैव 50 मिलियन पीपल विद डिप्रेशन, एंड दीज आर 50 मिलियन विच दे हैव रिकॉर्ड. देर आर गोइंग टू बी अ ह्यूज नंबर विच इज़ नॉट रिकॉर्डेड, because there is a very huge number who doesn't even know that they are in depression. There is a very huge number whose family doesn't understand that their family member is in depression. But yet recorded number says 50 million people in India. ये हमने कमाया है पिछले कुछ सालों में.
फिर कोई और कहता है, आता है और कहता है इंडिया में सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक्स की प्रॉब्लम है, ये हमने कमाया है. फिर कोई और आता है कहता है इंडिया इज़ द डायबिटीज कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड, हमने कमाया है. हमने ये सब कुछ कमाया है, लेकिन हमने जो कमाने का तरीका चूज़ किया उसके साथ हमने ये सब कुछ भी कमाया है. आज अगर हम कोर्ट में जाएं तो वो डिवोर्स फाइल्स ऐसे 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 बढ़ती जा रही है, ये भी हमने कमाया है. आज चाइल्ड साइकाइट्रिस्ट की ज़रूरत है, ये भी हमने कमाया है. आज हर स्कूल में काउंसलर की ज़रूरत है. जो जब आप और मैं स्कूल में थे तो ऐसा कोई शब्द ही नहीं हुआ करता था, काउंसलर क्या है हमें पता ही नहीं था. आज हर स्कूल में काउंसलर कंपलसरी है और हमारे बच्चे हमारे पास आकर अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करने की बजाय अपने स्कूल के काउंसलर के पास जाते हैं. ये सब कुछ हमने कमाया है पिछले 20-30 साल में. एंड अगर आज भी हम रुक कर चेक करके अपने आप को चेंज नहीं करेंगे तो आने वाले 20 साल में हम कुछ और कमा लेंगे. ये सारी चीज़ें जो सामने आई हैं, दिस इज़ अ रिजल्ट ऑफ वी डूइंग अ लॉट ऑफ वर्क विच वॉज वेरी गुड बट विदाउट टेकिंग केयर ऑफ आवर सेल्फ. इट्स ओनली अ रिजल्ट ऑफ दैट, नथिंग एल्स. काम करना चाहिए, बहुत करना चाहिए, तरक्की बहुत होनी चाहिए, बट व्हेन इट वॉज डन विदाउट टेकिंग आवर केयर ऑफ आवर सेल्फ, तो हमारा सारा ध्यान किस पर था? हमारा सारा ध्यान किस पर था? काम पर. और जहाँ भी ध्यान देंगे वहाँ मिरेकल मिलेगा. तो जहाँ हमने अपनी सारी एनर्जी लगा दी वहाँ हमने मिरेकल क्रिएट कर दिए, और जहाँ से हमने अपना ध्यान हटा दिया वहाँ हमने प्रॉब्लम्स क्रिएट करी. आज मन उदास रहता है, शरीर कोई परफेक्ट हेल्दी मिले जिसको बिल्कुल कोई बीमारी नहीं है तो दैट्स रेयर ना. तो शरीर पर इफेक्ट आया, रिश्ते हमारे पहले जैसे सुंदर नहीं हैं. पहले हम 20 लोग एक घर में रह सकते थे, फिर हम 10 रह सकते थे, फिर हम 5 रहने लगे, फिर हम 2 रहने लगे. आजकल के बच्चे कहते हैं आई एम वेरी हैप्पी अलोन, वेरी हैप्पी अलोन. उनको किसी की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज रिश्तों में अब एडजस्ट करके चलने की उनके पास ताकत नहीं है. सो दे आर वेरी हैप्पी विद देयर फोन एंड विद देयर आईपैड एंड ज़्यादा से ज़्यादा 1 डॉग. हु डू आई लव द मोस्ट? माई पेट डॉग. दिस इज़ अ रिजल्ट. नाउ नेवर माइंड, एक चीज़ से हमने ध्यान हटाया, उस चीज़ ने हमें सिग्नल देने शुरू कर दिए, अब हमें ध्यान उस तरफ वापस लेकर जाना होगा. क्योंकि जो चीज़ें एक छोटी बीमारी के रूप में शुरू होती हैं अगर ध्यान न दिया जाए तो फिर वो धीरे धीरे एक बड़ी बीमारी बनती है. जब आप और मैं स्कूल में थे तो स्ट्रेस भी कोई वर्ड नहीं था. स्ट्रेस वो वर्ड था जो फिजिक्स के टेक्स्ट बुक में हुआ करता था. स्ट्रेस वो वर्ड नहीं था जो जीवन में जिया जाता था. वी डिडंट यूज़ द वर्ड स्ट्रेस. ज़्यादा से ज़्यादा कुछ हो जाता तो हम कहते थे आज टेंशन बहुत है. स्ट्रेस वर्ड नहीं था हमारी लाइफ के अंदर, नहीं था ना. स्ट्रेस वॉज अ फॉर्मूला. स्ट्रेस इज इक्वल टू दिस दिस दिस. नोबडी एवर सेड आई एम वेरी स्ट्रेस्ड टुडे. टुडेज पीपल आर सेइंग आई एम वेरी डिप्रेस्ड टुडे. डिप्रेशन जो एक बीमारी है वो एक मूड बनती जा रही है. ये क्यों हुआ? क्यों हुआ? किसी ने एक बार गुस्सा किया, किसी ने 2 बार किया, किसी ने 3 बार किया, फिर वो आदत बनी, फिर कई बार किया, फिर चिंता भी की, टेंशन भी हुई, फिर डर भी लगा. ये सब चीज़ों को नॉर्मल बोल दिया. जब इतनी सारी बीमारियों के साथ यहाँ चलना शुरू कर देंगे तो फिर हेल्थ से दूर होना शुरू हो जाएंगे. तो जब कोई काम नहीं करता ठीक से या व्यवहार नहीं करता ठीक से, हम कहते हैं उनको डांटना ज़रूरी था ताकि काम ठीक हो जाए. काम ठीक हो जाता है लेकिन अगली बार सिर्फ ये याद रखना है कोई और बिगड़ जाता है. एंड दैट्स मी, दैट्स मी. आई एम डैमेजिंग माई सेल्फ एवरी टाइम आई एम यूजिंग दिस वेपन टू गेट वर्क डन. जब हम किसी को डांटते हैं तो ज़्यादा असर किस पर होता है, जो डांट रहा है या जो डांट खा रहा है?
एक सीन सामने लेकर आए, एक जना दूसरे को जोर जोर से डांट रहा है, तो देखने वाला कहता है बेचारा कितनी डांट खा रहा है। एक्चुअली बेचारा कौन है? एक्चुअली बेचारा कौन है? बेचारा वो होता है जिसका नुकसान हो रहा है, जो जिसका नुकसान हो रहा होता है ना, उसके लिए दुनिया कहती है बेचारा। तो एक डांट रहा है, एक डांट खा रहा है, किसका नुकसान हो रहा है? डांट खाने वाले ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम अपने आप को अच्छे से बचा लेते हैं, अंदर से मुस्कुरा लेते हैं, और जैसे आप अभी हंस रहे हैं आपस में वैसे ही हंसते हैं। आपकी डांट सुनने के बाद वो कॉफ़ी मशीन के पास जाते हैं, आपके बारे में 5 मिनट बात करते हैं और आपको भूल जाते हैं। द वन हु इज रिसीविंग द एनर्जी हैज अ चॉइस वेदर टू रिसीव इट और वेदर टू प्रोटेक्ट, बट द वन हु इज क्रिएटिंग द एनर्जी कैन नॉट प्रोटेक्ट देमसेल्व्स बिकॉज दे हैव क्रिएटेड इट। अगली बार कभी आपको सीन दिखे कि एक जना दूसरे को डांट रहा है, तो फटाफट बीपी मशीन देनी है, दोनों को चेक करना है, दोनों की पल्स देखनी है, इमिजिएटली पता चलेगा किसके ऊपर उस एनर्जी का असर हो रहा है, जो क्रिएट कर रहा है या जो उस एनर्जी को रिसीव कर रहा है। सो एवरी टाइम टू गेट वर्क डन आई एम डिप्लीटिंग इनर पावर and I am affecting my health and I am radiating that energy to the other person, I am spoiling the foundation of my relationship। and जिसको हमने डांट दिया वो हमारे बारे में कितना प्यारा सोचेंगे उसके बाद? आपको जब कोई डांटता है आप उनके बारे में कैसे सोचते हैं? These are investments that we create. If I'm walking into the office and I meet someone, 30 seconds or 1 minute I will stop aur unko daant diya, I will forget after that 1 minute. Lekin that other person, depending person to person, takes their own sweet time to forget. Somebody can forget in 1 minute, someone can forget in... Aapko kitna time lagta hai bhoolne mein agar aapko koi daant de zor se? किस पे? सी नाउ वी विल चेक वन वन लाइन। आपको कितना टाइम लगता है भूलने पे अगर आपको किसी ने डांट दिया? तो ब्रदर सेड डिपेंड करता है, दिस डिपेंड करता है इज अ वेरी बिग वर्ड। किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है? क्या एनवायरनमेंट था? राइट, और क्या गलती थी या नहीं थी? राइट, और किसने डांटा? वेरी गुड, किसने डांटा? एंड लेवल क्या था डांटने का? इफ यू सी, जो वर्ड डिपेंड करता है इज डिपेंडिंग ऑन एवरीबडी एंड एवरीथिंग एल्स आउटसाइड, नोबडी सेज इट डिपेंड्स ऑन मी। जो डांटता है उसको भी पूछो आपके डांटना किस पे डिपेंड करता है, कहेगा डिपेंड करता है सामने कौन था, डिपेंड करता है गलती कितनी बड़ी थी, डिपेंड करता है उस टाइम वातावरण कैसा था। कोई नहीं कहता डिपेंड्स ऑन मी, ना डांटने वाला कहता है डिपेंड्स ऑन मी, ना डांट सुनने वाला कह रहा है डिपेंड्स ऑन मी। सो एवरीबडी सेज इट डिपेंड्स ऑन एवरीथिंग एंड एवरीवन एल्स आउटसाइड, इट डिपेंड्स ऑन देम हाउ आई विल फील, एंड विच मीन्स माई स्टेट ऑफ माइंड डिपेंड्स ऑन माई स्टेट ऑफ माइंड डिपेंड्स ऑन On all those factors, वातावरण कैसा था, कितने लोग खड़े थे, डांटने वाला कौन था, डांटने का मैग्नीट्यूड क्या था, उस सब चीज़ पे माई स्टेट ऑफ माइंड डिपेंड्स। ट्रू ट्रू ट्रू, पुट योर हैंड अप। ट्रू, हाइपोथेटिकल सिचुएशन, ऑल ऑफ अस टुगेदर नाउ will make a mistake, okay? We all together make a mistake. Pata chal jata hai sir ko, aur wo ek ek karke hame apne cabin mein bulate hain, aur ye sari jo jury aage baithi hai na, ye baithi hoti hai wahan pe, aur hame daanta jata hai unke samne. Scene aa gaya samne?
क्रिएट, सीन क्रिएट हो गया. गलती सबकी सेम, डांटने का एनवायरनमेंट सेम, डांटने वाला सेम, जितने लोग सामने बैठे थे सेम, और जिस तरह से वो डांटेंगे सेम. द वे वी विल ऑल फील विल ऑल्सो बी द सेम. Why? All the depend factors were same. Depend के जितने factors बताए, they are same. So when all the depend factors are same, how we should feel should be same. Then we will all feel the same. Huh? Will we all feel the same? Sister, in the beautiful pink dress, एक मिनट खड़े हो जाएं. अच्छा, आप दोनों ने पिंक पहनी हुई है. हाँ जी, एवरी वन हैज़ डिफरेंट डिफरेंट इमोशंस. आप कैसे रिएक्ट करते हैं जब ऐसा सीन हो जाता तो? शे हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड? हाँ जी, नो ऑफ कोर्स, अंडरलाइन, ऑफ कोर्स आई विल फील बैड. वी गोइंग टू पिक अप ऑल दीज वर्ड्स टुडे. ऑफ कोर्स आई विल फील बैड. हाउ मच बैड एंड फॉर हाउ लॉन्ग बैड? Question is, how much bad and for how long bad? Depends on? Depends on? Depends on? Depends on? Depends on? Factors are the same. Why this is very important? क्योंकि हम पूरी जीवन जीत सकते हैं ये कह के depends on, and because it depends on them, I have to do nothing. मुझे कुछ करना नहीं है. Because it does not depend on me, it depends on them. And क्योंकि उन्होंने डांटा, so her word was of course बुरा तो लगेगा ही. इसी तरह उन्होंने गलती की तो of course गुस्सा तो आएगा ही. टारगेट इतना बड़ा है, ऑफकोर्स टेंशन तो होगी. और फिर सब लोग इकट्ठे मिलके कहते हैं ऑफकोर्स टेंशन होगी. और फिर सामने से कोई आके कहेगा नेचुरल है टेंशन होना. और किसी को अगर नहीं है तो उसको कहेगा अजीब है, तुमको टेंशन नहीं है. एक बच्चे को भी अगर आज टेंशन नहीं है, एग्जाम से पहले मम्मी पापा उसको जाके सिखाते हैं कि टेंशन क्या होती है. अ चाइल्ड डजंट नो वॉट इज स्ट्रेस, चाइल्ड डजंट नो वॉट इज फियर, child doesn't know what is anxiety. Parents will teach tension nahi hai, kal exam hai, kahega ha tension nahi. So he learns ki acha aisa karna hota hai exam ke ek din pehle. Same thing, we will create a culture at work, culture at home, and sara kuch karke, ek dusre ko apni bimari share karke, usko endorse karke, usko culture bana ke, aaj hum kehte hain stress is natural, anger is natural. Then if all these words are natural, then all the other words also will become natural. Phir wo bimariyan sab natural aane lagengi. Same situation, same galti, same senior, same environment, same dant, will we respond the same way? No. So depends on? Depends on? Ungli rakho. Depends on? Same problem, same galti, different seniors will react in the same way? No. Depends on? Depends on me. तो आज से depends on का answer change करना है. Because even if I'm getting angry, it's fine. But if I know the answer that it depends on me, then I know when and how to change. But if I say it depends on them, then I will never change. I will wait for them to change. And they do not plan to change. Because according to them, उन्होंने इसलिए गुस्सा किया, depends on me. And मुझे इसलिए बुरा लगा, depends on them. Beautiful. तो दोनों ने क्या कह दिया? जिसने डांटा, उसने कहा, मेरी गलती नहीं, उनकी वजह से. जिसको बुरा लगा, उसने कहा, मेरी वजह से नहीं, उनकी वजह से. तो जीवन कैसे जीने लगे?
जैसे ही उंगली किसी और की तरफ गई फॉर हाउ आई एम फीलिंग आई रेडिएट माई पावर टू देम एंड आई से कंट्रोल मी कंट्रोल मी बिकॉज यू हैव द पावर टू कंट्रोल माई स्टेट ऑफ माइंड. आज हमने कितने लोगों को पावर दिए हमारे मन को कंट्रोल करने की. कितने लोगों के पास रिमोट कंट्रोल है हमारे मन का. कितने लोगों के पास है हमारे मन का रिमोट कंट्रोल. हम यहाँ से बाहर निकलेंगे शाम को अपनी अपनी गाड़ी निकालेंगे जा रहे हैं हम आराम से. कोई ज़बरदस्ती पीछे से हॉर्न जबा जा रहा है. कोई गलत तरह से ओवरटेक कर रहा है. कोई गाड़ी ठीक से नहीं चला रहा. हमें थोड़ी सी तकलीफ़ होती है. उस समय हमने अपने मन का रिमोट कंट्रोल किसको दे दिया और हमने कहा ही इज़ नॉट ड्राइविंग प्रॉपरली. ऑब्वियसली आई विल गेट इरिटेटेड. नेचुरल है. जब इन सारी चीज़ों को नेचुरल कह दिया फिर हैप्पीनेस नेचुरल नहीं हो सकते. हैप्पीनेस रेयर हो जाएगी. हैप्पीनेस कब होगी जब पूरी दुनिया हमारे हिसाब से चल रही होगी. आई विल बी हैप्पी दैट डे. When everything will go my way, I will be happy that day. And that happens. कभी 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 कभी. जब सब कुछ मेरे हिसाब से सुबह उठूँ तो मौसम जैसा मुझे चाहिए वैसा. It has to start from that. Then I come out on the road. There's no car except for mine today. Because if there are too many cars, I'm not happy. So for me to be happy, there should be nobody on the road. Or if there are people on the road, everyone should be driving the perfect way. And perfect according to the definition of? My definition of perfect. Because samne wala to perfect hi chala raha hai. Lekin they are driving perfect according to their definition of perfect. Ab hamari aur unki definition of perfect to match nahi karti. Kaun si speed right hai gaadi chalane ki? 60, 80, 100, 120. Kaun si speed right hai? कौन सी स्पीड राइट है. डिपेंड्स. सी वी आर नॉट गोइंग टू गेट अ वर्ल्ड वेयर एवरीवन विल हैव सेम वे ऑफ थिंकिंग. डिफरेंट पीपल डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स डिफरेंट थॉट प्रोसेस डिफरेंट बिहेवियर. सो इफ वी आर वेटिंग फॉर द वर्ल्ड टू बी लाइक वी वांट द वर्ल्ड टू बी इट्स नॉट गोइंग टू हैपन. हमारे बच्चे भी आज हमारे अनुसार नहीं चल सकते तो बाकी दुनिया कैसे हमारे अनुसार चलेगी. हाउ मेनी ऑफ यू हैव चिल्ड्रेन हु आर टोटली जस्ट द वे यू वांट देम टू बी. एनीबडी हैज अ मिरेकल चाइल्ड व्हिच इज नेचुरल. होना ही नहीं है. हाउ कैन दे बी द वे वी वांट देम टू बी. दे आर गोइंग टू बी द वे दे वांट देमसेल्व्स टू बी. आवर रोल इज इंस्पायर. Our role is motivate. Our role is empower. Our role is not control. तो every time I need to tell myself, जब मेरे बच्चे ही मेरे अनुसार नहीं हो सकते तो यहाँ ऑफिस में आने के बाद सारे लोग मेरे अनुसार कैसे हो सकते हैं. एंड फिर सड़क पर जाने के बाद अननोन लोग मेरी तरह आपसे कैसे गाड़ी चला. हाउ इज़ इट पॉसिबल. सो इट्स समवेयर आई नीड टू चेंज माई प्रोग्रामिंग. People are not going to be the way I want them to be. Question is, how do I want to be? If I am going to allow myself to keep getting irritated or angry or snapping at every time people are not the way I want them to be, very soon battery is going to get. आप कितने शहरों को power पहुंचाते हैं? अच्छा आप पूरी इंडिया को कंट्री देते हो. अच्छा सॉरी. तो आप पूरी इंडिया को पावर देते हैं. अपनी पावर की चेकिंग करें. चेकिंग. दिस इज लाइक अ बैटरी इनसाइड. दिस बैटरी इज फुली चार्ज्ड. बट एवरी टाइम आई एम क्रिएटिंग एन इमोशन व्हिच इज नॉट राइट फॉर मी द बैटरी इज गेटिंग discharged. शाम तक पहुँचते पहुँचते और आजकल
घर में सारी डिस्चार्ज बैटरीज शाम को मिलती हैं. Now, why relationships are having a problem is only because of that reason. क्योंकि हर एक depleted घर पहुंच रहा है. जब हम depleted घर पहुंचते हैं तो हमारे पास एक दूसरे को देने के लिए कुछ नहीं बचता. ऑफिस में हम बड़ी बड़ी गलती पर गुस्सा हुए थे लेकिन गुस्सा करते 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 बैटरी तो डिस्चार्ज हो गई. घर जाके बच्चा कुछ इतना सा करेगा, हम रिएक्ट कर देंगे क्योंकि बैटरी डिस्चार्ज हो गई है. और सब कुछ करके हम उनको कहेंगे तुम्हारी खुशी के लिए मैं सारा दिन काम करती हूँ, लेकिन शाम को घर पे क्या लेकर आते हैं हम. If I take care of myself the whole day while working, then I will go home in the evening full. And that is when I will be able to give my children and my family what I really want to give them. There are a lot of things that money can buy, but there are some things which money cannot buy. What are the things that money cannot buy? Peace of mind, money cannot buy. What else money cannot buy? Happiness also money cannot buy. You sure? You are working on the mall road. यहाँ से बाहर निकलेंगे ना, बड़े बड़े होर्डिंग्स दिखाते हैं कि क्या खरीदने से खुशी मिलती है. वो दिखाते हैं, हम बिलीव करते हैं, वो और दिखाते हैं. And we've started living our life thinking, when I buy this, I will be happy. All those things are good to buy, but we need to know why we are buying them. Phone kis liye kharidte? Hum mobile phone kis liye kharidte? Hum mobile phone kis liye kharidte? हम मोबाइल फ़ोन किस लिए खरीदते हैं? जिसने बनाया था उसने सिर्फ बात करने के लिए वो बनाया था, फिर भी आज वो और चीज़ें बहुत फ़ायदे दे रहा है. तो वो हमें कम्युनिकेशन के काम आ रहा है, हमारी फ़ोटोग्राफी के काम आ रहा है, हमारे को गाने सुनने के काम आ रहा है, लेकिन क्या वो खुशी देता है या जीवन को ईजी कर रहा है? हमारे जीवन को बहुत इजी कर दिया हमारे मोबाइल फ़ोन ने, डिफ़िकल्ट कर दिया. क्यों? भाई साहब ने कहा मोबाइल फ़ोन ने हमारा जीवन डिफ़िकल्ट कर दिया है. एक्चुअली मोबाइल फ़ोन ना हमें खुशी देता है ना हमें स्ट्रेस देता है. क्यों नहीं दे सकता वो दोनों चीज़ें? ये क्योंकि उसके पास वो दोनों चीज़ें हैं नहीं देने के लिए. हमें कोई वो चीज़ वही दे सकता है जिसके पास वो चीज़ है. मोबाइल के पास ना स्ट्रेस है ना खुशी है, बिकॉज वो जड़ है, इट्स फिज़िकल. फिज़िकल के पास एनर्जी नहीं है देने के लिए, इमोशंस नहीं है देने के लिए, लेकिन उसको यूज़ करते समय हम कैसे कैसे थॉट्स क्रिएट करते हैं. अगर मैंने एक थॉट क्रिएट की, Now when I buy the iPhone 7, then I will be happy. That's a thought. And this thought says that I will be happy when I buy the phone. It doesn't mean the phone will give me happiness. I have created the thought that I will be happy when I buy the phone. And similarly, I can create thoughts of stress related with the phone. But the phone is not giving it to me. Let us not put the finger. Let us not put the finger out. Happiness kya hai? When our mind is comfortable, relaxed, stable, and at ease in every situation. That is happiness. When our mind is comfortable, thinking less, thinking right, creating pure energy for the self and for other people, I will feel at ease. जैसे ही मैंने इसके विरुद्ध कुछ create किया, मुझे यहाँ problem आने वाली है. और जैसे ही मुझे यहाँ problem आने वाली है, happiness गायब.
हम में से किसी को आदत है दूसरों के बारे में बात करना?